नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर प्रोटेक्ट सॉल्यूशन में। आज हम फिर बहुत दिनों बाद एक मित्ताशी का एलईडी मैं जैसे देख पा रहा था अपने यूट्यूब चैनल पे कि बहुत सारे लोगों को मित्ताशी का जो ऑडियो प्रॉब्लम है वो अभी तक उनको पूरी तरह से क्लियर नहीं हुआ। ठीक है, तो ये अपने पास मित्ताशी का एक एलईडी आया है 32 इंच का जो स्मार्ट है। और देखा जाएगा तो इसमें जो ऑडियो बोर्ड सर्किट जो रहता है तो वो सेम नॉर्मल में भी वही आईसी यूज़ होता है और स्मार्ट बोर्ड में भी उतना ही आईसी जो है वही आईसी यूज़ होता है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे ये सभी कंपोनेंट वगैरह जला हुआ था। यहाँ पे आईसी रहता है 3118 का। ठीक है, जो ऑडियो आईसी है ये दो वायर मैंने पहले ही निकाल के रखा है। ये आपको इसका आगे जाके हम बताएंगे क्या करना है इसका। ठीक है, तो बहुत से लोगों का सवाल था कि पहले जो वीडियो मैंने मित्ताशी एलईडी पे बनाया था, बहुत सारे लोगों का सवाल था कि इसमें HDMI और AV पे तो ऑडियो आ जाएगा मगर HDMI पे ऑडियो नहीं आएगा। इसलिए मोटिव यही है कि HDMI पे और सभी सोर्स जितने भी सोर्स आपको दिए हैं उस पे आपको ऑडियो कैसे दे सकते हैं, उसके लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये एक मार्केट में मॉड्यूल मिल जाता है, सेम ऐसा ही आईसी आपको यहाँ देखने को मिल जाता है बोर्ड पे। अभी वो जो आईसी है मैंने रिमूव कर दिया है क्योंकि वो जल गया था पूरी तरह से, इसलिए मैंने उसको रिमूव कर दिया, अच्छी तरह से साफ़ भी कर दिया है उसको। ठीक है, तो ये मॉड्यूल आपको मिल जाएगा। इसका नंबर देखिए गोल्ड 60E। ठीक है, और ये 15-15 वाट के 2 स्पीकर चलाता है जिसमें आप देख सकते हो लेफ़्ट राइट का ऑडियो इनपुट दिया हुआ है इसमें, और 8 वोल्ट से लेके 24 वोल्ट तक इन हो सकता है इसमें, और 2 स्पीकर के आउट दिए हुए हैं। ठीक है, अभी आपको कनेक्शन भी बताता हूँ। ये जो कनेक्शन है हमने 2 वायर जो निकाल रखे हैं आप देख सकते हो, प्लस और माइनस के कनेक्शन हमने निकाल रखे हैं। ठीक है, और यहाँ पे देखिए आपको दिखाना की कोशिश करता हूँ। ये जो कैपेसिटर है जो ये आईसी को 12 वोल्ट सप्लाई करता है। ठीक है, तो यही कैपेसिटर से प्लस माइनस आपको ले लेना है। ठीक है, प्रॉपर प्लस माइनस अगर आप लेते हो तो ये सर्किट बोर्ड पे एक ब्लू कलर का एलईडी जो है वो जनरेट हो जाता है। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे प्लस माइनस देख के इसको वायरिंग कर लिया है। ठीक है, इसी तरह से आपको भी करना है, उसके बाद मैं बताता हूँ आपको। तो देखिए दोस्तों, ये जो 2 वायर मैंने पहले से निकाल रखे थे आपके लिए बताने के लिए कि ये जो है प्लस माइनस रेड ऑडियो लेफ़्ट राइट के लिए होते हैं, और ये स्पीकर लगाया हुआ है मैंने एक आपको दिखाने के लिए कि ऑडियो किस तरह से आ सकता है। तो इसमें एक और प्लस पॉइंट है, देखिए बहुत से लोग बताते नहीं हैं, मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये जो आईसी नंबर है, ठीक है, उसका इस साइड से देखेंगे तो 3 नंबर पिन पे, और पीछे की साइड से देखेंगे तो 3 नंबर पिन पे ऑडियो इन हो जाता है। ठीक है, अगर ये जो कनेक्शन है हम प्रॉपर इस जगह से लेते हैं, इस जगह पे देते हैं, तो आपका HDMI पोर्ट में और बाकी की सभी पोर्ट में आपका ऑटोमेटिकली जो वॉल्यूम है वो आपको मिल जाता है। और उसके साथ ही जो भी आप इनपुट दोगे इधर से, चाहे HDMI से हो चाहे आप AV दे रहे हो ऑडियो वीडियो सर्किट से, तो भी आपको रिमोट से भी आप वॉल्यूम को कंट्रोल कर पाओगे। ठीक है, तो ये एक बार फिर देख लीजिए। ध्यान रखना है कि
आगे के तीसरे नंबर पॉइंट पे और पीछे से तीसरे नंबर पॉइंट पे आपको लेफ़्ट और राइट जो पॉइंट है वो आपको देना है प्रॉपर। ओके, अभी देखिए मैंने कनेक्शन कर लिया है। ठीक है, अब मैं आपको एक बार एलईडी ऑन करके बताता हूँ। देखिए लाइट जनरेट हो गया। इसको ऑन कर लेते हैं पहले पूरी तरह से। और मैं बताना चाहूँगा जो भी फ्रेंड्स नए जो हमारे दोस्त हैं जो मेरा वीडियो देखते हैं पर फॉलो नहीं करते हैं, तो प्लीज़ करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ठीक है, ये देखिए मैंने जिस तरह आपको बताया था, इसको सप्लाई देने के बाद ये ब्लू लाइट ऑन हो गया है, स्पीकर में भी सप्लाई आ चुका है। ठीक है, अभी मैं आपको ये जो एलईडी है उसको मैं ऑन करके बताता हूँ। स्पीकर लगा हुआ है। अभी मैं इसको HDMI पोर्ट, जिसके लिए आप बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार था, ये देखिए ये HDMI पोर्ट है। ये भी HDMI 1 पे हमने पोर्ट लगाया हुआ है। अभी इसको मैं HDMI 1 पे लगा रहा हूँ। देखिए ऑन हो गया है। भरोसा रखिए, घर मजबूत ही बनेगा। एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत देखिए घर बनाऊंगा। बहुत बढ़िया बेटा, तुमने सिर्फ अल्ट्राटेक की चुना, ऐसा क्यों? ऑडियो भी आपको क्लियर सुनाई देगा कि घर जिंदगी में एक ही बार बनता है। मान गए बेटा। ठीक है, घर एक, मौका एक। आशा करता हूँ कि इस वीडियो में पूरी तरह से मैं आपको जानकारी दे पाया हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में। और साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि पिछले जो वीडियो में मैंने ऑडियो सर्किट का जो भी ये बताया था वो सिर्फ ऑडियो सेक्शन के लिए था, मगर उससे भी बेहतरीन आप अगर करना चाहते हो, अगर HDMI पे अगर सभी पोर्ट पे अगर आपको ऑडियो चाहिए तो इस तरह से आप वायरिंग करें और इस सर्किट को इस तरह से लगाएं। ठीक है, जो भी स्पीकर का जो पॉइंट है, जो एलईडी के स्पीकर हैं उनको इसी पॉइंट पे लगाएं, प्लस माइनस देख के आपका सेट प्रॉपर काम करना शुरू कर देगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।